अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं चिकन का लच्छादार खस्ता कचौड़ी। बाहर से सुपर क्रिस्पी, अंदर से जूसी स्पाइसी चिकन फिलिंग। ऐसी लेयर्स वाली कचौड़ी की एक बाइट लेते ही क्रंच की आवाज़ और चिकन का ज़बरदस्त टेस्ट आपको दीवाना बना देगा। अगर आप भी घर पर परफेक्ट बाज़ार स्टाइल खस्ता कचौड़ी बनाना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी लच्छेदार लेयर्स और अल्टीमेट क्रिस्पीनेस का सीक्रेट। छोटे छोटे टिप्स हैं जो आप ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चिकन कचौरी बनाने के लिए हम चिकन को पहले स्ट्रेट कर देंगे। पैन को गैस में चढ़ा दिया है, साथ में 3 कप पानी ऐड किया है। हमारा कप छोटा था, उसमें 250 ग्राम बोनलेस चिकन को ऐड कर दिया है। स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके अच्छे से मिक्स करेंगे। 7 से 8 मिनट के लिए ढक देंगे लो फ्लेम में। दूसरी तरफ कचौड़ी के लिए डो लगा लेंगे। 300 ग्राम के करीब मैदा लिया है, उसमें 4 चम्मच घी ऐड कर देंगे। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अच्छे से मोयम लगा लेंगे। मोयम जितना अच्छा लगेगा कचौड़ी उतना खास्ता बनेगा। आप देख सकते हैं मैदा मुट्ठी में बन रहा है, इसका मतलब अच्छे से मोयम लग गया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके गूँथ लेंगे। इसमें नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी ऐड करना है। कचौरी का डो ना ज़्यादा हार्ड होना चाहिए, ना ज़्यादा सॉफ्ट। हार्ड होगा तो बेलने में दिक्कत आएगी, सॉफ्ट होगा तो हैंडल नहीं कर पाएंगे, इसलिए मीडियम रखना है। डो लग गया है, अब हम इसे 30 मिनट्स का रेस्ट करवाएंगे। ऊपर से घी ऐड कर देंगे ताकि ये सूखे ना। ढककर साइड पर रख देंगे। अब चलते हैं चिकन का क्या हाल है देख लेते हैं। चिकन को पकाते हुए 7 से 8 मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं चिकन गल गया है। अब गैस का फ्लेम फुल करके चिकन को ड्राई कर लेंगे। चिकन ड्राई हो गया है, अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। चम्मच से चिकन को इस तरह से रेसा रेसा कर लेंगे। हमने सारे चिकन को रेसा रेसा कर लिया है। अब गैस को फिर से ऑन कर देंगे लो फ्लेम में। चिकन में ऐड करने के लिए बारीक चॉप किया हुआ 150 ग्राम प्याज लिया है, कुछ हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है। अभी इन सारी चीज़ों को ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लिया है, अब इसमें फ्लेवर के लिए कुछ मसाले ऐड करेंगे। 1 तिहाई चम्मच चिली फ्लेक, 1 तिहाई चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच चिकन मसाला और ये थोड़ा सा रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी हाथ से घिसकर ऐड कर देंगे। एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स कर लिया है, अब इसे 1 मिनट के लिए ढक करके लो फ्लेम में छोड़ देंगे। 1 मिनट से ज़्यादा नहीं फ्रेंड्स, सिर्फ 1 मिनट, इससे हमारा चिकन जूसी रहेगा। 1 मिनट हो गया है, अब इसे ढक्कन हटाकर मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे। अब चलिए चलते हैं डो की तरफ। डो को रखे हुए 30 मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं कितना स्मूथ हो गया है। एक बार और गूंथ लेंगे। अब इसका छोटा छोटा पेड़ा काट लेंगे।
हमें 1 से 2 कचौरी बनाना है, उसी हिसाब से पेड़ा काटेंगे। इतने से डो में 5 पेड़ा बन के तैयार हुआ है। अब इसमें थोड़ा सा मैदा डस्ट करके बेल लेंगे, जितना हो सके उतना पतला बेलेंगे। इससे कचौरी का लेयर बहुत अच्छा बनेगा। बेल लिया है, अब हम इसके ऊपर घी ऐड करेंगे। हाथ से अच्छे से फैला देंगे, एक भी कोना बचना नहीं चाहिए, अच्छे से फैलाना है। अब ऊपर से मैदे को डस्ट कर देंगे। एक साइड से फोल्ड करेंगे, सेम वही प्रोसेस घी को ऐड करेंगे, हाथ से फैलाएंगे, मैदा डस्ट करेंगे। अब दूसरे साइड से फोल्ड कर देंगे, ऊपर से घी ऐड करेंगे, हाथ से फैला देंगे, मैदा डस्ट कर देंगे। अब हम एक बार और फोल्ड कर देंगे। स्क्रीन पर देख लीजिए किस तरह से फोल्ड कर रहे हैं। ऊपर से एक बार फिर घी ऐड करके मैदा डस्ट कर देंगे। अब एक साइड से इसका रोल बना लेंगे, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हो बिल्कुल उसी तरह से। देख रहे हैं ना कितना सारा लेयर बना है। इसी तरह से हमने सारा बना लिया है। अब इसे भी 10 मिनट का रेस्ट देंगे। एक रोल लेकर छुरी को आगे पीछे करते हुए कट कर लेंगे। अब देखिए कितना लेयर बना है। अब हमने जो कट किया था वो कटिंग वाले हिस्से को ऊपर की तरफ रख के हाथ से प्रेस कर देंगे। अब कटिंग वाले हिस्से को नीचे की तरफ पलट देंगे, बेलन से बेल लेंगे। सेंटर में ज़्यादा प्रेस मत कीजिएगा, किनारे से ही बेलना है फ्रेंड्स। बीच में प्रेशर पड़ेगा तो लेयर ख़राब हो जाएगा। अब इसमें भरकर 2 चम्मच चिकन ऐड कर देंगे। अब इसे इस तरह से बंद कर देंगे। आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इसको अच्छे से बंद करके घुमाते हुए जो एक्स्ट्रा बचा है या तो निकाल दो या फिर साइड में टक कर दो। फ्रेंड्स, अब हम इसे बेलेंगे नहीं, हाथ से हल्का सा प्रेस कर देंगे। बेलेंगे तो कचौरी फूलेगी नहीं। आप देख सकते हैं हमारा एक कचौरी बन गया है। इसी तरह से हम सारे कचौरियों को बना लेंगे। सारे कचौरी बना लिया है। गैस पर तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम कचौरियों को ऐड करेंगे। कचौरी का जो लेयर वाला साइड है उसे ऊपर की तरफ रखना है और जिस तरफ हमने टक किया था उसे नीचे की तरफ रखना है। लो फ्लेम में इसे फ्राई करना है, तभी आपका कचौरी खस्ता बनेगा और लेयर भी उभर कर आएंगे। कचौरी को पलट देंगे। अब इसे अलटते पलटते गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इनको फ्राई होने में 8 से 9 मिनट लगता है। आखिरी के 2 मिनट फुल फ्लेम में फ्राई कीजिएगा, इससे आपकी कचौरी एकदम खस्ता करारा बनेगा। हमारा कचौरी फ्राई हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। दूसरा बैच डालने से पहले गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा और तेल को थोड़ा ठंडा होने दीजिएगा, तभी आपका कचौरी अच्छा बनेगा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा चिकन का लच्छेदार खस्ता कचौरी की रेसिपी। चिकन लच्छेदार खस्ता कचौरी तैयार है, क्रिस्पी, फ्लेकी और अंदर से जूसी चिकन फिलिंग के साथ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर से ट्राई करें। हमें कमेंट में बताएं कि कैसा बना। मिलते हैं एक और नई ऐसे ही धमाकेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खाते रहिए, खुश रहिए, दुआओं में मुझे याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।